ऑल सेट। चलो लेट्स गो गोवा, चलते शो के लिए, मचाते उधर जाके। हम ये शॉपिंग कर रहे हैं। नमस्कार। नमस्कार, वेलकम टू गोवा सिंगम। कंप्लीट डन। सबकी बैग आ गई है। गौरव भाई की बाकी है शायद। इंट्रोडक्शन दे। तो भाग्यवान हम हैं साउंड ऑफ सोल्स। ये रहे हमारे प्यारे मित्र वसीम अकरम, ये देंगे अपने इंट्रोडक्शन। थोड़ी देर में बिग डैडी जाएंगे। हम पोपो में फ्लूट मैं बजा लूंगा वहाँ पे। हाँ बैग्स है। लेट्स गो हॉस्टल में। अरे सो ये अपना वेन्यू है आज के लिए। Set for the sound check. Let's see. डायरेक्ट फ्लाइट से आके ही सीधा रूम कुछ नहीं, सीधा सीधा साउंड चेक। बिना माइक के साउंड चेक। इस तरीके से कुछ साउंड चेक होता है। एक नंबर। सारी चीज़ें सेट हो गई है, बस इलेक्ट्रिक गिटार का कुछ चल रहा है। 420 बीट बॉक्स। और इस तरीके से प्राइवेट जेट से अभिषेक शर्मा यहाँ पधारे हैं। 15 मिनट में, ओनली 15 मिनट। पनवेल चिंतामणि ग्रुप ओरिजिनल। सारे लोग कर रहे साउंड चेक।
बेस लाइन बजा डाउन हो गई। So done with the technicals. अभी चल रहे रूम में चेक इन करेंगे। हाँ रूम में चेक इन करेंगे। इतना बड़ा नारियल पानी कौन पिएगा? अभी चेक इन करेंगे, फिर सोएंगे, फिर खाना खाएंगे और रात को पिएंगे बियर। हाँ भाई, रात में पार्टी है ना? पार्टी है, हैवी पार्टी है। So guys, ये हमारा रूम। Oh my God, we have a bathtub as well. bathtub क्या है? ओह हो, इसमें तो आराम से 7-8 लोग सो सकते हैं। और माँ कसम बार टेबल भी है और कर्टन खोल के है। अरे रूम नहीं खोल रहा बट ठीक है, बाद में दिखा तो पूल व्यू है। बट दिस इज़ आवर रूम फॉर द नेक्स्ट 24 आवर्स। राजाओं की तरह सोऊंगा यहाँ पे मैं, राजाओं की तरह। और बाथ टब में तो कल सुबह ऐसा फैल के नहाने वाला हूँ ना मैं कि पूछो, मतलब मेरे को तो बाथ टब तो इतना मज़ा आता है। मस्त यहाँ से विंडो खोलूँगा, पिक्चर लगाऊंगा और मस्त यहाँ पे देखूँगा। अरे आलू उल्टा किया, उल्टा खींचा मैंने, सॉरी उल्टा खींचा मैंने, गलत ये कर लिया। अच्छा है एकदम, काफ़ी अच्छे रूम्स है। यहाँ से मस्त ऐसे पिक्चर देखूंगा और इसके अंदर नहाऊंगा। सो गाइस, इस तरीके से कुछ रेडी होके अभी हम लोग जा रहे हैं अपने बैंड मेंबर्स के पास। एंड देन उसके बाद हम चलेंगे बैक स्टेज, क्योंकि 7:30 का कॉल टाइम है। मोस्टली 9:30-10 बजे तक फ्री हो जाएंगे। एंड देन उसके बाद व्हेन यू आर इन गोवा, यू नो व्हाट हैपेंस। सो पार्टी करेंगे बट रूम पे ही करेंगे। और ये हमारे स्टार ऑफ द इवनिंग मिस्टर गौरव मीना इज इन द हाउस, ऑल सेट टू गो। आज तबाही मचाने वाले हैं साउंड ऑफ एक्स कोरांश लाइफ में फाड़ देगा बर्रो। ये लो गाइस, संदीप भाई पूरी मेहनत में लगे हुए हैं फुल पावर से। The feeling is amazing. थोड़ी तालियों से शुरुआत होनी चाहिए। Come on everybody, let's give them a big hand. साउंड चेक हो गया इनका, साउंड चेक हो गया ना? साउंड चेक डन हो गया, बस लास्ट का चल रहा है। थोड़ा इशू है इंडियन मॉनिटर में, तो सब सेट हो रहा है। कुछ ना कुछ तो होता ही है गड़बड़। मुझे ना ढूंढना कोई, मैं इनके संगीत में खोकर मिलूंगा। और गौर से देखना, मैं इनके कॉन्सर्ट में पहली रो में मिलूंगा। याद रखना, उसी रो पे साथ में मैं भी बैठने वाली हूँ।
आ गया तो पूरा व्यू ब्लॉक हो जाएगा, नहीं तो फिर वेस्ट हो जाएगा। चल रहे अभी, हाँ ना, पूरा घूम के फिर EV2 पे जाना पड़ेगा हम लोग को। EV1 की विंडो इतनी बड़ी है, वाह। व्यू अभी नहीं, जब ट्रेन चालू हो जाएगी तब देखो व्यू, देखो व्यू। अभी फिलहाल तो ये व्यू देखना है बोरिया। सो गाइस, इस तरीके से हम लोग अभी वापस जा रहे हैं पनवेल। तेजस EV1 ये सीट है, इतनी बड़ी विंडो है, 0.5 भी कवर नहीं कर रहा है। और हम लोग अभी बैठे हुए हैं। अभी जब गाड़ी चालू हो जाएगी तब नज़ारे देखेंगे कोंकण, है ना राहुल, कोंकण के। यस। सनसेट होगा तो क्या लगेगा ना, क्रेजी व्यू आएगा जब सनसेट होगा, तो उसी चीज़ के लिए बैठा हूँ। नहीं तो सो जाता। क्या बोलो जुबा केसरी। इस तरीके से खाना आ गया अपने को, सैंडविच, समोसा, केक इतना से ही है, एंड चाय, कॉफ़ी है। रीच्ड करमली स्टेशन। अब व्यू देखते देखते मस्त नाश्ता करेंगे। मिस्टर राहुल क्या कर रहे हैं? ये क्या सूप आया लगता है? ये तो लगता है हमको क्या थोड़ा लेट हो गए। फ्लाइट पता नहीं फ्लाइट कितने बजे की मिलती थी। हाँ, पहले अगर बुक करते ना तो सुबह की फ्लाइट मिली 3:40 15। इधर पहुँचते 5-7 बजे तक आप कल्याण पहुँच जाते थे। चलो कोई नहीं, हम पनवेल पहुँच गए सेफली। 7 बजे तक पहुँच पाते तो ट्रैफिक नहीं रहता, हाँ नहीं तो 10-11 तो बजता। आराम से पहुँच गए। अभी जाते हैं हम लोग घर पे नीचे और ब्लॉग को यहीं पे ख़त्म करते हैं। लेफ़्ट। अगर आप लोग को अच्छा लगा रहेगा, कुछ ऐसा था नहीं, घूमने फिरने मिला नहीं हमको, अच्छा लगा रहेगा तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगले ब्लॉग में। बाय।